होगा अगर इस जीप को हम एक छोटी जीप आरसी कार से खींचे, तो क्या यह आरसी कार उस बड़ी सी जीप को खींच पाएगी या उधर ही अपना दम तोड़ देगी। उससे पहले हम एक गाड़ी को खींच के देखते हैं। इससे यह आरसी कार बहुत ही ज्यादा कोशिश कर रही है, दम लगा रही है, पर आखिर में यह कार इसे खींच ही लेती है। फिर अब बारी है अपनी जीप की। क्या यह आरसी कार खींच पाएगी? इसका दम निकलने लगता है, कूदने लगती है, फिर भी यह आरसी कार इसे खींच लेती है। आखिर में जीप